Hello dear children, good evening. Welcome to my YouTube channel English Kingdom and this is your teacher Deepak Juneja. And today we are going to begin the second lesson of your book. Name of the lesson is We Are Not Afraid to Die If We Can All Be Together. As you can see, this is a very lengthy title in comparison to the titles of other lessons, but it has a message also, especially the second part of the title, it has a message, and the message is of unity. Altogether, if we take the title, it gives us a message that if we are united, no one can harm us, no one can fear us. This is the title. Actually, this lesson talks about the adventurous experiences. This you can call an adventurous travelogue. Adventurous travelogue by Gordon Cook and Alan East. They both belonged to UK. They both belonged to England. So before we begin about their adventurous journey, let's go to some language expressions are there which are given before the beginning of the text. The first one is honing our seafaring skills. Honing is called sharpening. Honing का मतलब होता है sharpen करना यानी polish करना. Polish करने का मतलब होता है उनको और अच्छे skills को develop करना. Seafaring skills. Those skills to repair the boat are required while you are working on a boat, while you are traveling on a boat. एक boat पर यात्रा करते समय जब आपको अगर boat की emergency में अगर repairing करने की ज़रूरत पड़े, और भी कई तरह के skills होते हैं जिन्हें seafaring skills कहा जाता है. Honing our seafaring skills means sharpening our seafaring skills, polishing our seafaring skills. Pinpricks in the vast ocean. A sense of hope, a gleam of hope, आशा की एक किरण in the extreme negativity, extreme pessimism. मतलब बहुत ज़्यादा निराशा के बीच में अगर आपको आशा की किरण नज़र आए, that is called pinpricks in the vast ocean. This is actually a proverb. ये एक प्रवर्ब भी है, इसे आप अपनी लैंग्वेज में भी यूज़ कर सकते हैं. जब आप किसी कैरेक्टर के बारे में डिस्क्रिप्शन दे रहे हो कि वो पूरी तरह से निराश हो चुका हो, तो देन यू कैन यूज़ दिस सेंटेंस कि देयर वर सम पिन प्रिक्स इन द वास्ट ओशन एज वेल. ओमिनस साइलेंस कहते हैं द साइलेंस विच इज़ प्रिवेलिंग एवरीवेयर, वेर एवर योर आईज कैन सी एंड वेर एवर योर ईयर्स कैन हीयर. जहाँ तक आपके कान सुन सकते हों, जहाँ तक आपकी आंखें देख सकती हों, अगर वो साइलेंस प्रिवेल हो रही हो तो उसे ओमिनस साइलेंस कहते हैं. इन हिंदी इट इज़ कॉल्ड ऐसी शांति जो सब जगह व्यापक हो, सर्वव्यापक शांति. A tousled head का मतलब होता है a swollen head, सूजा हुआ सिर, that is called tousled head. Mayday calls are actually the emergency calls. Let's begin the lesson. In July 1976, my wife Mary, son Jonathan, 6 years age, daughter Suzanne, 7, and I set sail from Plymouth, England to duplicate the round the world voyage made 200 years earlier by Captain James Cook. So this was the year in July 1976. My wife Mary, yani the author was a businessman and his wife's name was Mary. He had a son also. The name of the son was Jonathan. 6 years was his age. He had a daughter also. Name of the daughter was Suzanne and she was 7 years old. So all these members, the writer and here the wife, 2, 3, 4 members, they started their journey from Plymouth, England. What was the purpose of the journey? To duplicate the round the world voyage. Voyage is called sea journey. जो समुद्र की यात्रा होती है उसे हम sea journey को voyage कहते हैं. To duplicate का मतलब to copy. Round the world voyage का मतलब पूरी दुनिया के चारों तरफ जो चक्कर लगाने की जो यात्रा होती है उसको कहते हैं round the world voyage. तो they started their journey from Plymouth, England. What was the purpose of the journey? The purpose of the journey was very simple, to copy the round the world voyage. यानी जो दुनिया के चारों तरफ जो यात्रा की गई थी, कब की गई थी? 200 years before. किसके द्वारा की गई थी? कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा की गई थी. उसी जर्नी को रिपीट करना था. आई एम गोइंग टू शो यू सम इमेजेस ऑफ कैप्टन जेम्स कुक एज वेल. यू कैन सी हियर कैप्टन जेम्स कुक. And by occupation also he was an explorer, navigator and cartographer. Cartographer is the person who works on the maps. जो maps के ऊपर काम करते हैं उन्हें cartographers कहते हैं. So let's go back to the lesson. For the longest time, Mary and I, a 37-year-old businessman, had dreamed of sailing in the wake of the famous explorer.
and for the past 16 years we had spent all our leisure time honing our seafaring skills in British waters. For the longest time, means for the longest time ka matlab kafi lambe samay se, Mary and I, Mary was the name of the writer's wife, and the writer here, I, 37-year-old businessman he was, they were dreaming of sailing in the wake of the famous explorer. Means they had a desire of duplicating that particular round the world voyage made by Captain James Cook. And for the past 16 years they had been preparing for that. And how they had been preparing, they were spending their leisure time. Leisure time means free time. And how were they spending their free time? Honing our seafaring skills. अपने जो सी फेयरिंग स्किल्स हैं उनको शार्पन करने में वो अपना समय बिता रहे थे इन ब्रिटिश वाटर्स. वाटर्स हियर रेफर्स टू वाटर बॉडीज. वाटर बॉडीज जैसे रिवर्स होते हैं, ओशंस होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, उन्हीं को वाटर बॉडीज कहा जाता है. तो ब्रिटिश वाटर बॉडीज में उन्होंने अपना समय बिताया, जो अपने सी फेयरिंग स्किल्स हैं उनको इम्प्रूव किया लगभग 16 साल से. सो फॉर दिस जर्नी दे एक्चुअली प्रिपेयर्ड फॉर 16 ईयर्स. इस जर्नी के लिए उन्होंने 16 ईयर्स तक लंबी प्रैक्टिस की. एंड दे मेड दे बिल्ट अ बोट आल्सो फॉर द पर्पस. द नेम ऑफ द बोट वाज वेव वॉकर. व्हाट वाज द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ दिस बोट? 23 मीटर्स. द वेट वाज 30 टन. इट वाज वुडन हॉल्ड ब्यूटी. वुडन हॉल्ड मींस कवर्ड बाय वुड. वुड से, पूरी तरह से लकड़ी से कवर्ड थी. ब्यूटी मींस इट वाज वेरी ब्यूटीफुल. हैड बीन प्रोफेशनली बिल्ट. ये प्रोफेशनली बनाई गई थी, यानी पूरे परफेक्शन से बनाई गई थी. एंड वी हैड स्पेंट मंथ्स फिटिंग इट आउट एंड टेस्टिंग इट इन द रफेस्ट वेदर वी कुड फाइंड. और हमने इसे बहुत सारा समय बिताया था रफेस्ट वेदर के अंदर भी इसको टेस्ट करने में, ताकि हम बड़ी जर्नी के लिए इसे प्रिपेयर कर सकें. द फर्स्ट लेग ऑफ आवर प्लान्ड 3 ईयर 1,05,000 किलोमीटर जर्नी पास्ड प्लेजेंटली एज वी सेल्ड डाउन द वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका टू केप टाउन. The first leg of our planned 3 year 1,05,000 kilometer journey. Jo first step tha, hamari planned 3 year journey, it was going to happen and it was going to cover 1,05,000 kilometers journey. And the first step went very smooth as they reached to Africa's Cape Town. Kyunki wo Africa ke jo Cape Town hai, wahan tak pahunch chuke the. Now I'm going to show you a map also to just to give you idea ki what was the direction of this journey. So let's go to the map. So this one in the Google map you can see here, and they started their journey from here. Let me drag it. They started their journey from here. This is UK and this is Plymouth. You can see this is Plymouth. From here they started their journey and they had reached up to Cape Town. So let's see what was the distance of this up to this Cape Town. From here they started their journey, and I'm going to drag it. Okay, now it is clear. From here they started their journey and this was the route. In the sea, North Atlantic Ocean, and here they reached in South Africa's Cape Town. Just enlarge it here. Up to that, this was the first step of their 1,05,000 kilometer journey. And here they had reached. जहाँ तक हमने पढ़ा है वो यहाँ तक पहुँच चुके थे. And what could have the route? थोड़ा route को देखते हैं. यहाँ से obviously they will cover this South Indian Ocean. And from here they will be going back to this one north direction. And from again they here they will be coming back to their United Kingdom, UK. So this was the planned journey. So this was only the first step where they had reached up to Cape Town here, up to here, and now they were going to tackle the South Indian Ocean. So what's written there further? There before heading east mein aage badhne se pehle, we took on 2 crewmen. Humne apne saath mein 2 crewmen ko liya. Who are crewmen? Crewmen kaun hote hain? Ye एयरप्लेन में भी होते हैं और शिप्स में भी होते हैं. जो पायलट के साथ में या जो ड्राइवर होता है उसके साथ में जो हेल्प करते हैं उनको क्र्यूमैन कहा जाता है. वो सब क्र्यू मेंबर्स होते हैं. अमेरिकन लैरी विजल एंड स्विस हर्ब सिजलर. इन 2 पर्सन्स को उन्होंने अपने साथ में लिया. एक तो इसका नाम था लैरी विजल, ही बिलोंग टू अमेरिका, एंड अनदर वन वॉज स्विस हर्ब सिजलर.
to help us tackle one of the world's roughest seas. And what was the purpose to take them with उनको लेने के साथ में उनको अपने साथ में लेने का पर्पस क्या था? द पर्पस वाज टू टैकल वन ऑफ द वर्ल्ड्स रफेस्ट सीज द सदर्न इंडियन ओशन. कुछ बच्चे इसको साउदर्न बोलते हैं, साउथर्न बोलते हैं. दिस इज नॉट साउथर्न, दिस इज सदर्न. दिस इज द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन. दक्षिणी इंडियन भारतीय महासागर विच वी सा इन द पिक्चर ऑल्सो. दिस इज इंडिया, यू कैन सी, एंड दिस इज सदर्न इंडियन ओशन. ओके. On our second day out of Cape Town, Cape Town से बाहर निकलने के बाद में हमारा जो second day था, we began to encounter. Encounter means face. Strong gales. Gales means waves. Waves and wind. Waves and wind. Strong wind or waves हम face करने लगे. For the next few weeks, they blew continuously. Blew. They here refers to wind and waves. Gales did not worry me, but the size of the waves was alarming. तो ये जो गेल्स थी, स्ट्रॉन्ग विंड्स थी, ये इन्होंने मुझे परेशान नहीं किया, लेकिन जो वेव्स की साइज, इट वाज कंटिन्यूसली राइजिंग, दैट वाज रियली अलार्मिंग. सो गेल्स का मीनिंग आप यहाँ पर सिर्फ स्ट्रॉन्ग विंड से लें, और वेव्स उसके कारण ज़्यादा अलार्मिंग हो रही थी. एंड व्हाट वाज द साइज ऑफ द वेव्स? इट वाज अप टू 15 मीटर्स एज हाई एज आवर मेन मास्ट. ये हमारे बिल्कुल मेन मास्ट जितनी हाई जा रही थी. नाउ आई एम गोइंग टू शो यू द मास्ट. ये मास्ट क्या होता है? लुक एट दिस वन. लेट मी शो यू सर्टन. ओके, दिस इज द पिक्चर. हियर यू कैन सी दिस इज द टॉप मोस्ट पॉइंट ऑफ ए बोट और शिप. शिप का ये टॉप मोस्ट पॉइंट होता है, इसी को मास्ट कहते हैं. दिस इज इन द फॉर्म ऑफ ए ट्राइंगल शेप. एक ट्राइंगल शेप में होता है. तो वेव्स जो है इस साइज की पहुंच चुकी थी. दैट्स रियली हॉरिबल. December 25 found us 3,500 kilometers east of Cape Town. अब वो Cape Town से 3,500 kilometers दूर थे. Despite atrocious weather, the weather was very atrocious. Atrocious means unpleasant. मौसम बहुत खराब था, उसके बावजूद भी we had a wonderful holiday complete with a Christmas tree. But that weather did not bother us. We celebrated Christmas in a very good way. New Year's Day. 25th December is Christmas. New Year's Day means 1st of January. Saw no improvement in the weather. The weather had not improved, but we reasoned that it had to change soon. Reason means made a logic. लेकिन हमें मालूम था कि weather जरूर change होगा. It had to change. कि weather had to change. Weather change होगा. But it changed. But not for good. For the worse. ये change हुआ. लेकिन अच्छे के लिए change नहीं हुआ. बुरे के लिए change हुआ. यानी मौसम और खराब हो गया. एट डॉन, दिस इज डॉन, दिस इज अर्ली मॉर्निंग टाइम. अर्ली मॉर्निंग का जो समय होता है उसे डॉन कहते हैं, और जो अर्ली इवनिंग का टाइम होता है उसे हम कहते हैं डस्क. डी यू एस के. इसे हिंदी में डॉन को कहते हैं भोर, और डस्क को कहते हैं गोधुली. गोधुली का समय. ऑन जनवरी 2 The waves were gigantic. यहाँ आपको थोड़ा ध्यान से समझने की जरूरत है, क्योंकि कभी कभी ऐसे टाइप ऑफ क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से कि what happened on 2nd of January? 2nd of January को क्या हुआ था, क्योंकि this was the their first encounter with the roughest weather and sea. सबसे खतरनाक वेदर और सी का उन्होंने सामना किया था, इसलिए this is very important. The waves were gigantic. This is not gigantic. This is gigantic. The first G is pronounced as Z, the second Z is pronounced as G, gigantic. Gigantic means huge. Waves were very huge. We were sailing with only a small storm jib. Now what is this storm jib? Let me show you storm jib. This is the storm jib. You can see these two things. You can see very clear. This is also the storm jib. What is the use of storm jib? This is actually to control the ship. When the weather is very rough and when the waves are very high, and to control, not to allow it to drift or move away here and there, that is the purpose of storm jib. Okay, let's go back. And we're still making 8 knots. Knots is the measurement unit of sea distance. Samudra ke andar jo distance napne ka source hota hai, jo measurement unit hoti hai, usse knots kaha jata hai. As the ship rose to the top of each wave, we could see endless enormous seas rolling towards us.
एज द शिप रोल्स द टॉप ऑफ ईच वेव, वेव बहुत ऊंची थी तो शिप जो है शिप भी ऊपर की तरफ उठ रहा था, एंड वी कुड सी, और उस हाइट से उन्हें पूरा इनॉर्मस, इनॉर्मस मीन्स ह्यूज समुद्र उन्हें दिखाई दे रहा था। ये सीज वर्ड इसलिए यूज़ किया क्योंकि वो टॉप पर पहुंचने के बाद में समुद्र में चारों तरफ दिखाई देख सकते थे सभी डायरेक्शंस में, इसलिए सीज यूज़ किया गया, अदरवाइज ओनली वन सी वॉज देयर। एंड द स्क्रीमिंग ऑफ द विंड, स्क्रीमिंग कहते हैं क्राइंग वॉइस ऑफ द विंड, एंड स्प्रे, स्प्रे ऑफ वॉट, वाटर स्प्रे, वॉज पेनफुल टू द ईयर्स, ये कानों के लिए बहुत दर्दनाक बन चुका था, यानी कानों के लिए इसकी आवाज़ बहुत खतरनाक हो रही थी। टू स्लो द बोट डाउन, हमने बोट को स्लो करने के लिए वी ड्रॉप द स्टॉर्म जिप, स्टॉर्म जिप को हमने ड्रॉप कर दिया, एंड लेस्ट ए हैवी मूरिंग रोप इन ए लूप, मूरिंग रोप, मूरिंग रोप इज अ काइंड ऑफ रोप विच इज यूज टू कंट्रोल द शिप और द बोट, बोट को कंट्रोल करने के लिए एक बहुत ही बड़ी रोप बांधी जाती जिसे मूरिंग रोप कहा जाता है, इन ए लूप अक्रॉस द स्टर्न, स्टर्न कहते हैं शिप का जो पीछे वाला हिस्सा होता है उसे स्टर्न कहते हैं, तो उससे होकर पूरी उसको रोप से की सहायता से उसको बांध दिया। देन वी डबल लेस्ड एवरीथिंग, डबल लेस्ड मीन्स डबल टाइड एवरीथिंग, हर चीज़ को डबल कर दिया, वेंट थ्रू आवर लाइफ राफ्ट ड्रिल, और अपनी लाइफ राफ्ट ड्रिल को भी हमने किया, ये राफ्ट ड्रिल का मतलब होता है छोटी छोटी जो शिप्स बोट्स होती हैं, स्मॉल बिट्स बोट्स जिनकी सहायता से आप निकल सकते हैं किसी भी तूफानी वेदर में, उसकी ड्रिल की हमने, ड्रिल करने का मतलब प्रैक्टिस की। अटैच्ड लाइफ लाइन, लाइफ लाइन जैकेट्स, डोंड, डोंड का मतलब होता है वोर यानी पहना, ऑयल स्किन्स, ऑयल स्किन्स क्या होते हैं, ये वाटरप्रूफ जैकेट्स होते हैं, आई कैन शो यू, जो कि बाहर से ऑयली होते हैं ताकि इनके अंदर पानी ना जा सके, इसीलिए इनको ऑयल स्किन्स कहा जाता है। ओके, एंड लाइफ जैकेट्स एंड वेटेड, सो दे वर कम्प्लीटली रेडी एंड वेटिंग फॉर द नेक्स्ट स्टेप, अब अगले स्टेप का इंतजार कर रहे थे और अगले मिनट्स का, अगले मोमेंट्स का इंतजार कर रहे थे कि हाउ द वेदर वुड रफ गो रफ, कि वेदर और कितना ख़राब होगा। द फर्स्ट इंडिकेशन ऑफ इम्पेंडिंग डिजास्टर केम एट अबाउट 6 PM, पहला संकेत मिला, इम्पेंडिंग डिजास्टर मीन्स वेरी नियर डिजास्टर, जो लगभग होने ही वाला था, वो आया करीबन 6 बजे विद एन ओमिनस साइलेंस, बट इट डिड नॉट क्रिएट एनी साउंड, कोई बहुत ज़बरदस्त आवाज़ वगैरह कुछ नहीं आई, एवरीवेयर साइलेंस वॉज सीन, चारों तरफ अचानक से साइलेंस ही साइलेंस हो गई, द विंड ड्रॉप्ड, हवा बिल्कुल रुक गई, एंड द स्काई इमीजिएटली ग्रू डार्क, और जो आसमान था उस तुरंत डार्क हो गया, इट वॉज बिकॉज ऑफ क्लाउड्स। तो ये साइलेंस, पहले तो बहुत ज़ोर ज़ोर से वेव्स की आवाज़ें आ रही थी और वेव्स की आवाज़ें इतनी खतरनाक थी कि जब वाटर स्प्रे था वो हमारे लिए पेनफुल था और आवाज़ें भी पेनफुल थी, लेकिन सडनली विंड रुक गई और स्काई डार्क हो गया और ओमिनस साइलेंस मीन्स साइलेंस वॉज स्प्रेडिंग एवरीवेयर। देन केम ए ग्रोइंग रोर, तब अचानक से तेज आवाज़ आई, रोर, रोर मीन्स रोरिंग वॉइस, तेज वॉइस, एंड एनॉर्मस क्लाउड, अ ह्यूज क्लाउड टावर्ड एफ्ट ऑफ द शिप, और एक इनॉर्मस क्लाउड शिप के पीछे के हिस्से में आया, एफ्ट कहते हैं बैक साइड, शिप के पीछे की तरफ से क्लाउड आया। विद हॉरर I realized that it was not a cloud, but a wave like no other I had ever seen. उसी समय the writer realized that it was not a cloud. He mistook it as a cloud, but it was not a cloud. It was a huge, huge wave, and the wave size was so high that the writer had not ever seen that kind of wave in his life. It appeared perfectly vertical. पूरी वर्टिकल शेप में थी, एंड ऑलमोस्ट ट्वाइस द हाइट ऑफ अदर वेव्स, और इसकी वेव की जो हाइट थी वो दूसरी सभी नॉर्मल वेव से भी लगभग डबल थी। विद ए फ्राइटफुल ब्रेकिंग क्रेस्ट, फ्राइटफुल ब्रेकिंग क्रेस्ट, क्रेस्ट कहते हैं द जो सामने का पार्ट होता है शिप का, उसे क्रेस्ट कहा जाता है। फ्राइटफुल मीन्स डरावने तरीके से भयंकर आवाज़ हुई, जिसने शिप के पीछे के हिस्से को, जो पीछे का जो हिस्सा क्रेस्ट कहते हैं, बैक साइड का जो हिस्सा होता है उसको तोड़ डाला। द रोर इंक्रीज्ड टू अ थंडर एज अ स्टर्न मूव्ड अप द फेस ऑफ द वेव, और अचानक से रोर जो है थंडर में चेंज हो गई, क्योंकि जो स्टर्न यानी जो शिप का जो पीछे का हिस्सा था बैक, वो उसने उसको वेव ने, वेव के फेस ने चेंज कर दिया। एंड फॉर ए मोमेंट आई थॉट वी माइट राइड ओवर इट, बट देन ए ट्रमेंडस एक्सप्लोजन शूक द डेक, ट्रमेंडस मीन्स जबरदस्त, एक्सप्लोजन मीन्स विस्फोट, डैक, डैक जो होता है वो
वो शिप का जो आगे का हिस्सा जो होता है, जो ठेठ मेन केबिन तक फैला हुआ होता है एरिया, उसे डेक कहते हैं। अ टॉरेंट ऑफ ग्रीन एंड वाइट वाटर ब्रोक ओवर द शिप। टॉरेंट मीन्स ह्यूज वेव। और ग्रीन एंड वाइट वाटर, द वाटर वॉज नॉट ग्रीन और वाइट, पानी जो ग्रीन और वाइट नहीं था। ये ग्रीन और वाइट एक कॉलरीज की पोएम है, राइम ऑफ द एंसेंट मराइनर, उससे इंस्पायर्ड होके ये ग्रीन और वाइट वाटर का यूज़ किया गया। अदरवाइज वाटर तो वाइट ही था, लेकिन ग्रीन एंड वाइट वाटर इसलिए दिखा लिखने की कोशिश की गई है कि द राइटर वॉज एक्चुअली ट्राइंग टू से कि इसमें पावर इतनी थी, एज इफ वी थॉट दैट एज इफ देर वॉज ए सुपर नेचुरल पावर बिहाइंड इट, कि जैसे कोई अदृश्य शक्ति, कोई अलौकिक शक्ति, कोई भूतहा शक्ति उसके पीछे थी, इतनी पावर थी उस पर्टिकुलर टॉरेंट के अंदर। टॉरेंट कहते हैं जो ह्यूज वेव है, उसी के लिए टॉरेंट का यूज किया गया है। ब्रोक ओवर द शिप, माय हेड स्मैश्ड इनटू द व्हील एंड आई वाज अवेयर ऑफ फ्लाइंग ओवरबोर्ड एंड सिंकिंग बिलो द वेव्स। सो दिस वाज द फर्स्ट एक्सप्रेशन, उसका हेड व्हील के अंदर स्मैश हो गया, घुस गया, एंड आई वाज अवेयर ऑफ फ्लाइंग ओवरबोर्ड, और उसे वेव्स ने ऊपर हवा में उछाल दिया, एंड सिंकिंग बिलो द वेव्स, और फिर अचानक से नीचे गिरा वेव्स के नीचे, लगभग डूबने लग गया। आई एक्सेप्टेड माई अप्रोचिंग डेथ, दिस अटैक वॉज सो अनएक्सेप्शनल, सो एब्रप्ट दैट ही हैड नो ऑप्शन अदर देन एक्सेप्ट हिज अप्रोचिंग डेथ। अप्रोचिंग डेथ मीन्स कमिंग डेथ, उसके पास कोई चारा नहीं था अपनी डेथ को स्वीकार करने के अलावा। एंड एज आई वॉज लूजिंग कॉन्शियसनेस, और वो कॉन्शियसनेस अपनी खोने लगा, आई फेल्ट क्वाइट पीसफुल, लेकिन मुझे अच्छा लगने लग गया। This is called near to death experience. Means when you are very near to death, when you surrender, you start to feel very peaceful because you lose your consciousness. So that's what, only एक line ही लिखी है। आगे जब आप 12th class में आएंगे तो class 12th में एक lesson है deep water. उस deep water में आपको near to death experience बहुत अच्छे तरीके से मिलेगा। एक paragraph कम से कम वहाँ पर है। There you will be feeling that one. Near to death experience का मतलब होता है मौत के पास का जो अनुभव होता है। अनएक्सपेक्टेडली माई हेड पॉप्ड आउट ऑफ द वाटर, ही हैड कंप्लीटली सरेंडर्ड, ही हैड एक्सेप्टेड हिज अप्रोचिंग डेथ, और उसने सब प्रयास छोड़ दिए थे, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली अ मिरेकल हैपेंड। व्हाट हैपेंड, हिज हेड केम आउट ऑफ द वाटर। अ फ्यू मीटर्स अवे वेव वॉकर वॉज नियर कैप्साइजिंग। कैप्साइजिंग कहते हैं ड्राउनिंग। वेव वॉकर जो था वो लगभग डूबने ही वाला था। ही सा हर मास ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल। दिस वर्ड हर हियर रेफर्स टू, ये जो वर्ड हर जो है यहाँ पर, ये वेव वॉकर के लिए यूज़ किया गया। मास्ट, उसका जो मास्ट यानी टॉप मोस्ट जो हिस्सा है ट्राइंगल शेप का, ऑलमोस्ट हॉरिजेंटल। हॉरिजेंटल का मतलब नीचे की तरफ, इस तरह की सिचुएशन में आ गया था। देन अ वेव हर्ल्ड हर अपराइट, देन फ्रॉम अपोजिट डायरेक्शन अ वेव कम एंड इट मेड इट अपराइट, मीन्स इसे बिल्कुल सीधा कर दिया एक वेव ने। माई लाइफ लाइन जर्ग्ड टाउट, उसकी जो लाइफ जैकेट थी जर्ग्ड, जर्ग्ड मीन्स झटके के साथ, टाउट मीन्स ओपन, ओपन हो गई। आई ग्रैब्ड द गार्ड रेल्स, और उसने उसी समय जाकर उसकी गार्ड रेल्स को पकड़ लिया। अब ये गार्ड रेल, रेल से रेलिंग बनती है जो हमारे घरों में, छतों में जो स्टेयर्स होती हैं उनके लिए रेलिंग यूज़ की जाती है, वो रेलिंग इसी से बनती है। मैं आपको दिखा देता हूँ गार्ड रेल्स और किस तरह की होती हैं। ये देखिए, दीज आर गार्ड रेल्स। तो द मोस्ट अप्रोप्रिएट और बिफिटिंग पिक्चर इज दिस वन, ये शिप का या बोट का, ये गार्ड रेलिंग्स हैं। ये और देख सकते हैं इसमें भी, ये रेल्स। ओके, आई ग्रैब द गार्ड रेल्स एंड सेल्ड थ्रू द एयर इनटू वेव वॉकर्स मेन बोन, और तैरते हुए लगभग मैं वेव वॉकर के मेन बूम की तरफ घुस गया। अब मेन बूम क्या होता है, बूम भी मैं आपको शो कर देता हूं यहां पे, कहीं बूम था, ये देखिए ये बूम। तो ये उस तरफ से उसने एंटर किया एंड ही ट्राइड टू गो टूवर्ड्स द मेन बूम, मेन बूम की तरफ जाने की उसने कोशिश की। ओके, सबसीक्वेंट वेव्स, लेकिन फिर दूसरी तरफ से जो वेव्स, जिस वेव्स ने उसको सीधा किया था और दूसरी तरफ से वेव्स आई, टॉस्ड मी अराउंड द डेक, उन्होंने मुझे डेक पर उछाल दिया लाइक ए रैग डॉल, बिल्कुल एक जो कच्ची गुड़िया होती है उसकी तरह उछाल दिया। माई लेफ्ट रिब्स क्रैक्ड, मेरी जो लेफ्ट रिब्स थी वो टूट गई। माई माउथ फिल्ड विद ब्लड एंड ब्रोकन टीथ। समहाउ आई फाउंड द व्हील, लाइंड अप द स्टर्न फॉर द नेक्स्ट वेव एंड हंग ऑन। कैसे ना कैसे करके वापस से मैंने शिप का जो बोट का जो व्हील था उसे पकड़ लिया, लाइंड अप द स्टर्न, स्टर्न को पकड़ के खड़ा हो गया फॉर द नेक्स्ट वेव, यानी
हैंग हो गया वहीं पर और अगली वेव का इंतजार करने लग गया. वाटर वाटर एवरीवेयर. दिस अगेन इज अ पोएम. दिस अगेन इज एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द पोएम ऑफ एस टी कॉलरीज, राइम ऑफ एंसिंट मैरिनर, जिसमें उन्होंने लिखा है वाटर वाटर एवरीवेयर, ऑल द बोट्स डिड श्रिंक, वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट ए सिंगल ड्रॉप टू ड्रिंक. तो ये लिखा है वाटर वाटर एवरीवेयर, मीन्स दे वर कम्प्लीटली सराउंडेड बाई वाटर ओनली. आई कुड फील दैट द शिप हैड वाटर बिलो, बट आई डेयर्ड नॉट अबंडन द व्हील टू इन्वेस्टिगेट. द राइटर इमीजिएटली फेल्ट कि जो शिप है उसमें पानी घुस चुका है, बट ही हैड नॉट द करेज टू अबंडन द व्हील. अबंडन का मतलब होता है छोड़ देना, व्हील को छोड़ने की उसकी हिम्मत नहीं हुई तो इन्वेस्टिगेट, कि वो जाकर जांच कर सके, पता लगा सके कि शिप में पानी घुसा है या नहीं. सडनली द फ्रंट हैच वॉज थ्रोन ओपन, अचानक से सामने का दरवाजा खुला एंड मैरी अपियर्ड. मैरी कौन? मैरी इज द वाइफ ऑफ द राइटर, बिजनेस मैन. आई वी आर सिंकिंग, यानी वी आर ड्राउनिंग, शी स्क्रीम्ड. द डेक्स आर स्मैश्ड, वी आर फुल ऑफ वाटर. शी कन्फर्म्ड दैट द वाटर हैड एंटर्ड इन टू द बोट. टेक द व्हील, आई शाउटेड एज आई स्क्रैम्बल्ड फॉर द हैच. टेक द व्हील का मीन्स, इसका मतलब होता है कैप्चर द व्हील, यानी इस व्हील को पकड़ो. आई शाउटेड एज आई स्क्रैम्बल्ड फॉर द हैच, और वो हैच की तरफ, आगे की तरफ आया उसका सहारा लेके. लैरी एंड हर्ब वर पंपिंग लाइक मैडमैन. दीज वर टू क्र्यू मैन, ये दो क्र्यू मैन थे. दे वर पंपिंग, पंपिंग मीन्स अंदर का जो पानी था वो बाहर पंप की सहायता से बाहर फेंक रहे थे, लाइक मैडमैन, पागलों की तरह. ब्रोकन टिम्बर्स हंग एट क्रेजी एंगल्स. ब्रोकन टिम्बर्स, जो टूटी हुई जो फर्नीचर की लकड़ियाँ थी, दे वर हैंगिंग एट क्रेजी एंगल्स. क्रेजी एंगल्स का मतलब डिसअरेंज्ड हो गई थी, यानी जिसको जहाँ होना चाहिए था वो वहाँ नहीं थी. द होल स्टारबोर्ड साइड बल्ज्ड इनवर्ड्स. स्टारबोर्ड साइड मीन्स राइट साइड, जो शिप का जो होता है उसे स्टारबोर्ड साइड कहते हैं. स्टारबोर्ड साइड का द राइट साइड ऑफ ए शिप. द राइट साइड ऑफ ए शिप का मतलब जो शिप की जो बाहरी सरफेस होती है उसकी राइट साइड की जो साइड थी बल्ज हो गई थी. बल्ज होने का मतलब स्वेल हो गई थी, सूज गई थी. सूजने का मतलब है फूल गई थी. क्लोथ्स, क्रॉकरी, चार्ट्स, टिन्स, टॉयज स्लॉश्ड आउट इन डीप वाटर. गहरे पानी के अंदर स्लॉश, स्लॉश मीन्स मूविंग, इधर उधर उछल उछल कर आ रहे थे इन डीप वाटर. ये सब चीज़ें पानी में बह रही थी. आई हाफ स्वैम हाफ क्रॉल्ड इन टू द चिल्ड्रंस कैबिन. मैं लगभग आधा तैरते हुए आधा रेंगते हुए बच्चों के केबिन में पहुंचा. आर यू ऑल राइट, आई आस्क. यस, दे आंसर्ड फ्रॉम एन अपर बंक. बंक कहते हैं जैसे रेलवे के अंदर ऊपर की तरफ की बर्थ होती है, उसी प्रकार से ये बंक वर्ड यहाँ यूज किया गया. बट माई हेड हर्ट्स अ बिट, सेड स्यू. स्यू ने बताया कि उसका जो सिर है वो थोड़ा सा परेशान कर रहा है उसे, उसमें चोट लगी है. पॉइंटिंग टू अ बिग बम्प. बम्प यानी बड़ा सा जो सूजन आ गई थी उसकी तरफ, उसकी आंखों के ऊपर एक बड़ा सा बम्प क्रिएट हो चुका था. आई हैड नो टाइम टू वरी अबाउट बम्प्ड हेड्स. लेकिन मेरे पास टाइम नहीं था बम्प्ड हेड्स के बारे में तहकीकात करने का, टेंशन लेने का. सून द फर्स्ट पर्पज ऑफ द राइटर वॉज टू स्टॉप द कमिंग वाटर. आने वाले पानी को रोकना था. सबसे पहले उसने एक हैमर लिया, स्क्रूज लिए, कैनवास लिया. आई स्ट्रगल्ड बैक ऑन डेक. डेक पर वापस आया विद द स्टारबोर्ड साइड बैश्ड ओपन. जो स्टारबोर्ड की जो साइड जो अंदर की तरफ घुसी हुई दिखाई दे रही थी और इधर से खुली हुई दिखाई दे रही थी. वी वर टेकिंग वाटर विद ईच वेव दैट ब्रोक ओवर अस. और उसी में से सारा पानी अंदर एंटर कर रहा था. इफ आई कुडंट मेक सम रिपेयर्स, अगर कुछ रिपेयरिंग नहीं की गई, वी वुड श्योरली सिंक. तो डेफिनेटली वी आर गोइंग टू ड्राउन. सम हाउ आई मैनेज टू स्ट्रेच कैनवास एंड सिक्योर वाटर प्रूफ हैच कवर्स अक्रॉस द गेपिंग होल्स. सून ही स्टार्टेड टू डू द रिपेयरिंग वर्क. कैनवास को स्ट्रेच करना, वाटर प्रूफ हैच कवर्स को लगाना और फिर उसकी उनको कसना. सम वाटर कंटिन्यू टू स्ट्रीम बिलो. फिर भी कुछ पानी आ रहा था बट मोस्ट ऑफ इट वॉज नाउ बींग डिफ्लेक्टेड ओवर द साइड. लेकिन ये सारा पानी लगभग शिप से बाहर ही निकल था, शिप के अंदर की तरफ अंदर नहीं आ रहा था, शिप से बाहर की तरफ डिफ्लेक्ट हो रहा था. मोर प्रॉब्लम्स अरोज वेन आवर हैंडपम्प्स स्टार्टेड टू ब्लॉक अप विद द डेब्रीज फ्लोटिंग अराउंड द केबिन्स एंड द इलेक्ट्रिक पम्प शॉर्ट सर्किटेड. सो मोर प्रॉब्लम्स वर वेटिंग फॉर देम. देयर हैंडपम्प्स विच वर बींग यूज फॉर थ्रोइंग वाटर आउट ऑफ द शिप, दे हैड सडनली ब्लॉकड अप. ब्लॉक हो गए थे वो किसके कारण? डेब्रीज. डेब्रीज मीन्स कचरा, जो कचरा केबिन की चारों तरफ फैला हुआ था, यानी वही खिलौने उलौने जो भी चीज़ें थी उनकी,
और इलेक्ट्रिक पंप्स में शॉर्ट सर्किट हो गया। द वाटर लेवल रोज थ्रेटनिंगली का मतलब होता है, ये थ्रेटन से बना है, लुक एट द वर्ड क्रिएटिंग द प्रॉब्लम इन प्रोनाउंसिएशन एज वेल। थ्रेटन, THREATEN, थ्रेटन, थ्रेटन मीन्स अलार्म, धमकी देना जिसको कहते हैं, और ये हो गया थ्रेटनिंगली, थ्रेटनिंगली का मतलब अलार्मिंगली। सो यू कैन सी द वर्ड हियर। द वाटर लेवल वॉज राइजिंग अलार्मली। बैक ऑन डेक आई फाउंड दैट आवर टू स्पेयर हैंड पंप्स हैड बीन रेंच्ड ओवरबोर्ड। रेंच्ड मीन्स थोड़ा सा जिनको डैमेज हो जाना, एक तरफ फंसे हुए थे। मैंने पाया कि हमारे जो दो स्पेयर हैंड पंप्स थे वो ओवरबोर्ड में कहीं फंसे हुए थे, अलोंग विद द फोर स्टे सेल। अलोंग विद द फोर स्टे सेल, आपको दिखाता हूँ फोर स्टे सेल कौन सा पार्ट होता है। ये रहा आपका फोर स्टे सेल, ये रहा, ये तो फोर स्टे सेल है। तो ये अंदर की तरफ जो ऊपर एक रेक बना हुआ था सामान रखने के लिए, इमरजेंसी सामान रखने के लिए, यहीं पर कहीं उनको ये हैंड पंप्स मिले। द जिब, डिंगीज और मेन एंकर। डिंगीज होती हैं छोटी छोटी बोट्स होती हैं, ये डिंगीज आई कैन शो यू हियर, छोटी छोटी बोट्स जो इमरजेंसी के टाइम पर ये इस तरह से होती हैं, इन्हें बाद में यूज़ कर लिया जाता है पानी से बाहर निकलने के लिए। एंड द मेन एंकर, व्हाट इज दिस मेन एंकर, ये सभी चीज़ें ज़रूरी होती हैं। मेन एंकर आई एम गोइंग टू शो यू, दिस इज मेन एंकर। मेन एंकर इज यूज टू कंट्रोल द स्पीड एंड टू कंट्रोल द बैलेंस ऑफ ए शिप, ऑफ ए बोट व्हेन यू आर इन डेंजर। ये आप देख सकते हैं, ये कंट्रोल इसका, ये जो एंकर का जो आगे वाला हिस्सा, ये पानी में डाला जाता है और फिर ये एक जगह स्थिर हो जाता है और बोट को वहीं स्थिर कर देता है। लुक एट हियर, दिस इज ऑल्सो एंकर बींग ड्रॉप्ड। इस तरह से एंकर को ड्रॉप किया जाता है। और भी इसमें पिक्चर्स दी हुई हैं, ये सब एंकर्स की पिक्चर्स हैं। लुक एट दिस पिक्चर, ये वाली है एंकर की पिक्चर। इसका जो नीचे वाला हिस्सा है, ये देखिए, ये इसमें गिराया जाता है, उसके बाद में शिप को वहीं कंट्रोल कर लिया जाता है। ओके, देन आई रिमेंबर्ड वी हैड अनदर इलेक्ट्रिक पंप अंडर द चार्ट रूम फ्लोर। आई कनेक्टेड इट टू एन आउट पाइप एंड वॉज थैंकफुल टू फाइंड दैट इट वर्क्ड। और फिर उसे एक और इलेक्ट्रिक पंप की याद आई जो बिल्कुल सही सलामत था। द नाइट ड्रैग्ड ऑन विद एन एंडलेस बिटरली कोल्ड रूटीन ऑफ पंपिंग। उस रात उनके साथ में यही हुआ, लगातार कोल्ड रूटीन ऑफ पंपिंग, पंपिंग के लिए बार बार दूसरों की एक एक करके सबकी बारी आ रही थी। स्टीयरिंग, वर्किंग विद द रेडियो, रेडियो के साथ में भी काम करना, नहीं रेडियो के अंदर मेडे कॉल्स देना, रेडियो में से कम्युनिकेट करना। वी वर गेटिंग नो रिप्लाइज टू आवर मेडे कॉल्स, वी वर गिविंग द इमरजेंसी सिग्नल बट देर वॉज नो रिस्पॉन्स बिकॉज दे वर एट द वेरी रिमोट कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड। सो ऑब्वियसली दे वर नॉट एबल टू गेट एनी रिस्पॉन्स फॉर दैट। स्यूज हैड स्वॉलन अलार्मिंगली। जो स्यू थी उसका सिर जो था वो बुरी तरह से सूज गया था। शी हैड टू इनॉर्मस ब्लैक आइज, उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई थी। एंड नाउ शी शोड अस ए डीप कट ऑन हर आर्म। एंड नाउ शी शोड कि उसके आर्म के ऊपर एक डीप कट भी लगा है। व्हेन आई आस्क्ड व्हाई शी हैडंट मेड मोर ऑफ हर इंजरीज बिफोर दिस, राइटर ने उसे पूछा कि तुमने मुझे पहले इन इंजरीज के बारे में क्यों नहीं बताया। शी रिप्लाइड आई डिड नॉट वॉन्ट टू वरी यू, मैं आपको परेशान नहीं करना चाहती थी। व्हेन यू वर ट्राइंग टू सेव अस ऑल, जब आप हम सबको बचाने की कोशिश कर रहे थे। तो लुक एट द मैच्योरिटी लेवल ऑफ दिस गर्ल स्यू, हाउ मैच्योर शी इज ओनली 6 or 7 ईयर्स ओल्ड। वी हैव टू गो बैक टू नो हर एज, बट शी इज वेरी स्मॉल इन एज, येट शी इज शोइंग अ वेरी मैच्योर रिएक्शन। जनरली व्हाट हैपन्स व्हेन दिस काइंड ऑफ थिंग हैपन्स, जो चिल्ड्रन होते हैं, बच्चे होते हैं, सबसे पहले हंगामा मचाना शुरू करते हैं। बट द लुक एट द गर्ल, शी इज़ वेरी साइलेंट, शी इज़ नॉट मेकिंग एनी फस, शी इज़ नॉट मेकिंग एनी सीन, एंड शी इज़ जस्ट कामली हेल्पिंग हर फादर टू सेव दमसेल्स। अपने आप को बचाने में, सबको बचाने में फादर की हेल्प कर रही है। तो हेल्प तो किसी तरह की और तो नहीं कर सकती हैं, बट एक्चुअली शी इज़ नॉट विलिंग टू बॉदर हर फादर वाइल ही इज़ ट्राइंग टू सेव ऑल द पीपल। So this was from the first part of this lesson. The second part soon will be uploaded. Till then, wait for the second part to appear. Thank you very much.